Yes. So as you can see on the board, you can see on the board, I have written the name of the chapter, Indian Economy from 1950 to 90. This lesson is going on. We are going through this Indian economic development side. So this chapter, in this chapter, we have read about economic plans, their meaning, planning, long-term objectives, duration of various plans, all that we have already done. Then we have started that whatever has been achieved during all these plans, that is to be assessed with regard to three items. I hope board is visible to you. Those three areas were agriculture, industry and foreign trade. Means we have to see ki whether our five-year plans, they have been proven, they have proved successful or not. If successful, then up to which extent? And if failure, then up to which extent? So these three aspects are to be studied. Out of these three, we have already covered agriculture. And in our previous lecture, we have started with the second one, that is the industrial sector, yeah, industries. Okay? So that we have already done. Very briefly, I am going to summarize the points which we have done. Industries help the people of the country to get employment. Pressure of people, pressure of population on the field of agriculture, that gets reduced because many skilled, unskilled, semi-skilled, every type of labor gets absorbed in industries. Then industries also help to modernize the economy. When they produce variety of diversified products, then they help to improve the status of the economy, help to modernize the economy and promotes the modernization, innovation, technical development of the country. All these things take place simultaneously with the development of industries. Then we have read that public sector or government sector, why did they occupy main role, yeah, why did they get main role, yeah, why did they play main role in the economy in the beginning? Because our private sector was lacking this money, capital was less with them, there was less demand, incentive was less because people were demanding less, and then the aim of the government was also to provide social justice to the people. So keeping all these three points in mind, government or public sector played more important role. See, more ka matlab hai, comparatively dominant role was played by the public sector. Okay? Less importance was given to private sector. Then how all this was done? For that, government adopted Industrial Policy Resolution 1956. IPR 1956 means Industrial Policy Resolution 1956. इसका मीनिंग क्या था? मींस गवर्नमेंट टुक ए रिजॉल्व मतलब गवर्नमेंट मेड ए डिटर्मिनेशन स्ट्रॉन्ग डिसीजन दैट गवर्नमेंट विल प्ले डोमिनेंट रोल. रेजोल्यूशन का मीनिंग यही है. सो व्हाट टू प्ले, व्हाट टाइप ऑफ रोल टू बी प्लेड, बिकॉज गवर्नमेंट वांटेड ओवरऑल डेवलपमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज. सो फॉर दैट व्हाट प्रोविजंस वर मेड अंडर दिस आईपीआर ऑलरेडी डन. Industries were classified into three categories. Scheduled A mein 17 industries were kept. 17 kaun si industries thi, which were very important, strategically very important industries. Then there was no share of private sector in that Schedule A category of industries. Whole full-fledged this investment was made by the government ya public sector. Second Schedule B category ki type ki industries mein, there were 12 industries in which government had to make the investment and management, but later on after some time, private sector entrepreneurs, private sector people could enter to supplement the efforts of government. Supplement ka matlab additional help karna. Main role was not to be played, just additional role, yes, supplementary role, extra help karne wala, assisting role that could be played by the private sector. So I see 12 industries were kept. And last C category mein, Schedule C category, rest whatever was remaining after excluding 17 and 12 industries, whatever type of industries were left, that was for private sector. But again, we should not misunderstand that private sector was now free. Even here, in those remaining industries, private sector was given freedom. But that freedom was totally observed by, checked by and controlled by government with the help of an act. And what was the name of that act? Industrial Development Regulation, Industrial Development and Regulation Act 1951. You have to learn this name also, Industrial Development and Regulation Act 1951.
अब नाउ व्हाट वाज देयर इन दिस एक्ट, वो आगे के टू प्रोविजंस, आगे के टू फीचर्स में आ जाते हैं. द मेन दिस टारगेट ऑफ दिस एक्ट वाज टू कंट्रोल द रजिस्ट्रेशन ऑफ न्यू इंडस्ट्रीज, टू कंट्रोल द डेवलपमेंट एंड प्रमोशन ऑफ न्यू इंडस्ट्रीज. इसका काम ही ये था, कानून ही इस करके बनाया गया. Now this was all about first category, first feature of IPR. Second was industrial licensing. तो अब ये जो licensing किया गया था, that was done according to this IDRA Act, Industrial Development Regulation Act. तो उसमें क्या था, new industries would not be established without having license. If the entrepreneurs, private entrepreneurs, if they wanted to expand or to diversify their production, diversify तो क्या variety लेके आना, कुछ नए डिज़ाइन की चीज़ बनाना, कुछ नया इंट्रोड्यूस करना, तो दैट फॉर दैट काइंड ऑफ डाइवर्सिफिकेशन एंड टू एक्सपेंड द प्रोडक्टिव कैपेसिटी. कि अगर किसी एंटरप्रेन्योर की मशीनें, मान लीजिए फॉर एग्जांपल इन वन ईयर दे कुड प्रोड्यूस 100 कमोडिटीज ओनली, नाउ दैट एंटरप्रेन्योर वॉन्ट्स टू इंस्टॉल न्यू मशीन विद द हेल्प ऑफ विच टोटल ही कुड प्रोड्यूस 150 कमोडिटीज आइटम्स. ठीक है, तो नाउ इन ऑर्डर टू मेक दैट एडिशन ऑफ 50 कमोडिटीज, 50 आइटम्स की एडिशन करने के लिए जो मशीन लगानी है, फॉर दैट इवन ही हैज टू टेक परमिशन, ही वाज सपोज्ड टू गेट लाइसेंस. तो मीनिंग क्या हो गया, मतलब फॉर ईच एंड एवरी स्टेप, मतलब नोबडी वाज फ्री इनफ टू टेक एनी डिसीजन ऑन हिज और हर ओन पार्ट. हर कुछ के लिए, फॉर एवरी थिंग, एवरी डिसीजन, दे हैड टू लुक टू द गवर्नमेंट, दे हैड टू टेक परमिशन फ्रॉम द गवर्नमेंट, एंड दैट परमिशन वॉज नोन एज लाइसेंस. देन थर्डली, आई एम रिपीटिंग सो दैट यू कैन लिंक यूर माइंड विद द न्यू टॉपिक. So thirdly, that was industrial concessions or industrial soaps. Soap, SOP, नहाने वाला soap नहीं, soap का मतलब यहाँ पर economics में concession. तो क्या concession दिए गए, in order to promote the balanced regional development, means to promote the development in backward areas of the country, जो regions backward थे, कि if industrialists, those who are interested in establishing their industries in those backward areas, they were given various kinds of benefits also. अब वो कौन से बेनिफिट्स थे, बेनिफिट ऑफ टैक्सेस, कि भाई आप इंडस्ट्री लगाओ, फर्स्ट 5 इयर्स तक आपको कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा, या 5 इयर्स के बाद जो टैक्स है उसका परसेंटेज कंपैरेटिवली लेस रखा गया एज कंपेयर टू द इंडस्ट्रियलिस्ट ऑफ रेस्ट पार्ट ऑफ द कंट्री, बैकवर्ड एरियाज के लिए, सो दैट वहाँ पर भी इंडस्ट्रियलिस्ट जाएँ, वो अपनी फैक्ट्रियाँ वहाँ भी लगाए, वहाँ के लोगों को भी एम्प्लॉयमेंट मिले, काम मिले, इस चीज़ को प्रमोट करने के लिए. एंड देन इलेक्ट्रिसिटी, पावर के टैरिफ्स जो होते हैं, टैरिफ का मतलब पावर के इलेक्ट्रिसिटी बिल जो होते हैं. Now we know no machinery can run without this electricity. Power के बिना तो कोई काम नहीं हो सकता, machines can't be run. तो power के लिए उनको जो per unit consumption का जो price था उसको भी कम किया गया. कई जगह तो बिल्कुल ही माफ़ कर दिया गया कि कोई आप जितनी मर्जी electricity consume करो, no charges will be taken from you. तो ये सारा कुछ क्या था, ये सारा था लोगों को encourage करने के लिए, so that they could go to backward areas. उससे दोनों का फायदा, इंडस्ट्रियलिस्ट को लालच होता था कि ठीक है मुझे ये फायदे होंगे, और गवर्नमेंट को क्या लालच हो रहा था कि यहाँ इस इनके इन प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स की हेल्प से जो बैकवर्ड एरियाज है उनको भी थोड़ा बहुत प्रमोट किया जा सकता है, वहाँ भी एम्प्लॉयमेंट कैन बी जनरेटेड. तो ये टारगेट था. ठीक है, यहाँ तक हमने किया था, आई हैव ऑलरेडी रिपीटेड. नाउ कमिंग टू नेक्स्ट पार्ट, ये भी दिस इज ऑल्सो अलॉन्ग विद दिस इंडस्ट्री. अब नाउ नेक्स्ट है स्मॉल स्केल इंडस्ट्री, शॉर्ट फॉर्म में SSI, यू कैन सी इन योर बुक. SSI means small scale industry, very very important and interesting also. अब क्या हुआ कि 1955 में one committee was formed and the name of that committee was Village and Small Scale Industries Committee. ठीक है, एक committee बनाई, Village and Small Scale Industries Committee, and the head of that committee was श्री D.G. Karve, दत्तात्रेय गोपाल कारवे करके उनका नाम था, D.G. Karve. तो अब उन्हीं के नाम के ऊपर वो, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड कि जो भी कमेटी का हेड होता है उन्हीं का जो सरनेम होता है उसी के नाम से फेमस हो जाती है वो कमेटी. तो दिस कमेटी इज ऑल्सो नोन एज कारवे कमेटी, लीडर हेड के नाम के ऊपर ही, तो जो हेड मेंबर थे उनके नाम के ऊपर ही. तो अदरवाइज नाम क्या था, स्मॉल विलेज एंड स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज कमेटी. ठीक है, तो नाउ व्हाट वर द रिकमेंडेशंस ऑफ दैट कमेटी, व्हाट वर देयर फाइंडिंग्स. ये कमेटी बनाई थी इन ऑर्डर टू this it is written for promoting rural development, means to promote, to see this possibility of using small scale industries for the promotion of rural development. मतलब ये कमेटी ने ये चेक किया कि अगर स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज लगाते हैं
विलेज एरियाज में खास करके, तो उनके करके विलेज एरियाज में या आसपास के एरियाज में ज़्यादा डेवलपमेंट की जा सकती है बाय प्रमोटिंग स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज. सो फॉर द ग्रोथ ऑफ रूरल एरियाज, फॉर द प्रमोशन ऑफ रूरल एरियाज, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज वर प्रमोटेड या शुड बी प्रमोटेड. दिस वॉज द व्यू पॉइंट ऑफ दिस कमिटी. नाउ क्वेश्चन अराइजेज की विच टाइप ऑफ इंडस्ट्रीज आर कॉल्ड स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज. आई होप यू रिमेंबर इन 10th क्लास वी हैव रेड ऑन द बेसिस ऑफ इन्वेस्टमेंट. किससे पता चले कि ये स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है या लार्ज स्केल इंडस्ट्री है? तो दैट डिपेंड्स अपॉन द अमाउंट ऑफ मनी फाइनेंस इन्वेस्टेड. तो एट दैट टाइम इन 1955 व्हेन दिस कमिटी गेव इट्स सजेशन, तो एट दैट टाइम स्मॉल स्केल इंडस्ट्री के लिए इन्वेस्टमेंट लिमिट वॉज केप्ट ₹5 लाख. सन 55 की बात हो रही है, तो एट दैट टाइम ₹5 लाख लगा के स्मॉल स्केल इंडस्ट्री, ₹5 लाख की मशीनें लगा के, सामान लगा के अपना काम स्टार्ट किया जा सकता था. बट नाउ वी सी ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम द वैल्यू ऑफ मनी गेट्स डिटीरियोरेटेड. जो उस समय के 5 लाख थे उस समय तो बहुत बड़ी वैल्यू होगी, बट आज के टाइम में वो 5 लाख से कोई काम स्टार्ट नहीं किया जा सकता. कोई फैक्ट्री छोटी से छोटी भी लगानी हो तो इट इज़ वेरी डिफिकल्ट, है ना. तो ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम वैल्यू ऑफ मनी गेट्स डिटीरियोरेटेड, तो फिर टाइम टू टाइम उसमें चेंजेस भी किए गए. लेटर ऑन ये रखा गया, अभी जो प्रेजेंटली है 1 करोड़ रुपीज, मतलब दैट इंडस्ट्री कैन बी नेम्ड एज अ स्मॉल स्केल इंडस्ट्री इन विच फाइनेंस वर्थ अप टू या एसेट्स वर्थ अप टू 1 करोड़ रुपीज हैव बीन इन्वेस्टेड. 1 करोड़ रुपए तक की इन्वेस्टमेंट है. वो इन्वेस्टमेंट मशीनों के फॉर्म में हो सकती है, वो इन्वेस्टमेंट बिल्डिंग की फॉर्म में हो सकती है, जो भी टूल्स चाहिए प्रोडक्शन करने के लिए, जो भी सामान चाहिए, एसेट्स. आपने पढ़ा ही हुआ है बिजनेस स्टडीज में, बट वट एवर टाइप ऑफ एसेट्स आर रिक्वायर्ड, तो उनके सबकी मिला के जो वैल्यू है 1 करोड़ रुपीज. अब ना वो 1 करोड़ तो रख दिया, स्टिल उसमें फिर भी कुछ चेंज किया गया टू सम 69, हाँ जी 60, यू कैन नोट डाउन 69 इंडस्ट्रीज के लिए दिस लिमिट हैज़ बीन एक्सटेंडेड अप टू ₹5 करोड़ ऑल्सो. मतलब बाकी आम चीज़ों के लिए 1 करोड़ है, बट 69 आइटम्स ऐसी रखी गई, इंडस्ट्रियल आइटम्स, जिनके लिए ये लिमिट को बढ़ा के कर दिया गया है 5 करोड़. ठीक है, तो आपको अगर क्वेश्चन आता है कि क्या लिमिट है इन्वेस्टमेंट लिमिट, तो आप लिखोगे 1 करोड़ रुपीज फॉर स्मॉल स्केल इंडस्ट्री, बट फॉर 69 इंडस्ट्रीज दिस लिमिट हैज़ बीन इंक्रीज टू ₹5 करोड़. अब वो 69 कौन कौन सी हैं, देयर इज़ नो नीड टू लर्न ऑल द नेम्स, आई एम जस्ट गिविंग यू फ्यू एग्जाम्पल्स सो दैट यू कैन रिमेंबर. अब वो इंडस्ट्रीज में आ जाती हैं जैसे हॉजरी गुड्स की इंडस्ट्रीज हैं. हॉजरी विंटर्स के कपड़े होते हैं ना, हॉजरी गर्म कपड़े जो होते हैं, वुलन क्लोथ्स, तो वो सारा हॉजरी आइटम्स में आ जाता है. फिर आ जाता है ड्रग्स एंड फार्मास्यूटिकल्स, ड्रग्स एंड फार्मास्यूटिकल्स जिसमें मेडिसिन आ जाती है. देन स्टेशनरी आइटम्स, स्पोर्ट्स गुड्स, जितना भी ये स्पोर्ट्स का मटीरियल बनता है वो सारी आइटम्स आ जाती हैं. दिस स्टेशनरी आइटम्स, जो भी पेपर है, बुक्स है, नोटबुक्स है, इस टाइप की स्टेशनरी में जो कुछ भी सामान आता है, वट एवर थिंग्स आर, वेराइटी ऑफ थिंग्स आर देयर. तो इस तरह की आइटम्स, दीज आर जस्ट अ फ्यू एग्जाम्पल्स. तो वी डोंट हैव एनी नीड टू लर्न ऑल 69 नेम्स, जस्ट अपने माइंड में रखने के लिए. तो ऐसे कुछ आइटम्स, 69 आइटम्स के लिए दिस इन्वेस्टमेंट लिमिट हैज़ बीन इंक्रीज टू 5 करोड़ रुपीज. ठीक है, अब नाउ क्वेश्चन अराइजेस, यू कैन मार्क इन योर बुक ऑल्सो, इन दिस मैनर वी हैव टू लर्न. नाउ दिस वॉज द मीनिंग, ठीक है, जो भी मैंने बताया लिमिट, इन्वेस्टमेंट लिमिट के अकॉर्डिंग, इन्वेस्टमेंट लिमिट, दिस कैपिटल आई स्टैंड्स फॉर इन्वेस्टमेंट. ठीक, उसके बाद है इम्पॉर्टेंस और फीचर्स, बोथ वेज क्वेश्चन कैन बी देयर, कि वट इज द इम्पॉर्टेंस ऑफ स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज, या वट आर द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ स्मॉल स्केल इंडस्ट्री, या वट आर द फीचर्स. करेक्टरिस्टिक फीचर वन एंड द सेम थिंग. तो क्या फीचर्स हो सकते हैं स्मॉल स्केल इंडस्ट्री के? एक तो ये है कि दीज आर वेरी मच क्या हो जाएगा, employment oriented. Employment oriented means these small scale industries, because they are, I hope you remember in last class we have read the meaning of labor intensive technique and capital intensive. ठीक है, जिसमें more money is required जिस technique में, that is called capital intensive. On the other side, that technique जिसमें more labor is required, that is called labor intensive. तो जो small scale industries होती है, क्योंकि उसमें बहुत heavy machinery use नहीं होती है, more and more manual work is there, मोर लेबर वर्क इज देयर, तो मोर पीपल गेट एम्प्लॉयमेंट. तो उससे क्या होगा, फिर जो हमारे कंट्री में प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट है, दैट कैन ऑल्सो बी सॉल्व टू ए ग्रेट एक्सटेंट इफ देर आर मोर एंड मोर स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज. पीपल विल गेट एम्प्लॉयमेंट, दे विल गेट वर्क, दे विल गेट इनकम. इनकम होगी तो दे कैन रेज देयर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, पॉवर्टी को भी कम किया जा सकता है. मतलब वेराइटी ऑफ इशूज कैन बी टैकल्ड विद द हेल्प ऑफ एम्प्लॉयमेंट, विद द हेल्प ऑफ जनरेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट.
तो दिस इज द फर्स्ट फीचर ऑफ दी स्मॉल स्केल कि ये एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करती हैं, एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करती हैं. ठीक. सेकेंड इज दीज इंडस्ट्रीज आर इक्वलिटी ओरिएंटेड. इक्वलिटी ओरिएंटेड का मतलब होता है दीज इंडस्ट्रीज प्रमोट रीजनल इक्वलिटी. ठीक है, रीजनल आप लिख लेना अपनी बुक पे, रीजनल इक्वलिटी. अब कैसे रीजनल इक्वलिटी को प्रमोट करते हैं, तो आपको याद होगा 10th क्लास में, बिकॉज मेनी थिंग्स आर कोरिलेटेड, तो इन दैट एक चैप्टर था इंडस्ट्रीज, उसमें हमने किया था कि जो लार्ज स्केल, जैसे फॉर एग्जांपल आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री है, तो जी दैट इज कॉन्सेंट्रेटेड मेनली इन छोटा नागपुर एरिया, या वैसे ही आ जाता था वेयर आर इंडस्ट्रीज, वेयर डू इंडस्ट्रीज गेट फोकस्ड, दे गेट फोकस्ड लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज वेयर देयर इज सफिशियंट अवेलेबिलिटी ऑफ रॉ मटेरियल. ठीक है ना, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज में रॉ मटेरियल के आसपास ही वो फैक्ट्री होना जरूरी है, अदरवाइज कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन ऑफ रॉ मटेरियल बिकम्स वेरी हाई और कॉस्ट बढ़ जाती है. बट सेम इज नॉट द केस विद द स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज. यहाँ पर क्या होता है, दीज कैन बी एस्टेब्लिश्ड एनीवेयर. बहुत ज़्यादा ऐसी कोई ज़रूरत नहीं होती है कि जैसे मान लो जैसे पंजाब है फॉर एग्जाम्पल, तो यहाँ पे भी हार्डली गेट एनी मिनरल. पंजाब इज एन एग्रीकल्चरल स्टेट, यहाँ पर कोई खास मिनरल्स नहीं है. तो इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे स्मॉल स्केल इंडस्ट्री नहीं लगाई जा सकती, यहाँ भी लगाई जा सकती है, राजस्थान में भी लगा सकते हैं, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स ऑफ द कंट्री वहाँ भी लगा सकते हैं, इन एनी पार्ट. क्योंकि इसमें कोई बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करना होता कि कोयला चाहिए, कोई आयरन एंड स्टील चाहिए, कुछ इस तरह के कोई मिनरल्स चाहिए, ऐसा कुछ नहीं होता. जो भी अवेलेबल लोकली अवेलेबल रॉ मटेरियल है, आसपास के एरिया में जो कुछ भी सामान मिल सकता है, सो दिस टाइप ऑफ स्मॉल स्केल इंडस्ट्री कैन बी स्टार्टेड विद द हेल्प ऑफ दैट. आसपास के मटेरियल से ही काम किया जा सकता है. तो इस करके जहाँ भी है, क्योंकि ये लोकल एरिया के रॉ मटेरियल को एब्जॉर्ब करते हैं या उसको यूटिलाइज कर लेते हैं, सो लोकल एरिया के भी रिसोर्सेज दे गेट फुली यूटिलाइज्ड, और रीजनली भी एरिया वाइज भी डेवलपमेंट हो जाती है. एंड नेक्स्ट इज दीज आर स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज, दे आर इक्विटी ओरिएंटेड. इक्विटी ओरिएंटेड मतलब दे ब्रिंग या प्रमोट इनकम इक्वलिटी. इसका मीनिंग क्या है, क्योंकि लेस अमाउंट ऑफ मनी इज रिक्वायर्ड. अब आप ये कह सकते हो कि मैम 1 करोड़ या 5 करोड़ कोई लेस अमाउंट तो नहीं होता, वो ठीक है, बट वेन वी आर टॉकिंग विद रिगार्ड टू इंडस्ट्रीज, तो उस हिसाब से तो ये बहुत कम पैसे हैं, बिकॉज आजकल के टाइम में इट्स वेरी एक्सपेंसिव, कॉस्ट ही सब चीज़ों की इतनी ज़्यादा है. तो फ्रॉम दैट एंगल वी आर सेइंग, तो यहाँ पर थोड़े मनी लगा करके एनी पर्सन कैन स्टार्ट हिज बिजनेस. एनी पर्सन हु हैज लेस कैपिटल विद हिम, लेस मनी विद हिम, ही कैन ऑल्सो स्टार्ट द बिजनेस, ही और शी. तो कोई भी स्टार्ट कर सकता है. तो उससे क्या होगा, ही विल जनरेट वर्क नॉट ओनली फॉर हिम बट विल ऑल्सो एम्प्लॉय अदर पीपल, और साथ ही साथ अपने के लिए भी वो प्रॉफिट अर्न करता है, अपने साथ साथ काम करने वाले लोगों के लिए भी प्रॉफिट वो जनरेट कर सकता है. तो लोगों के बीच में जो रिच और पुअर के बीच का गैप होता है वो कम हो सकता है अगर ज़्यादा से ज़्यादा स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज हों, बिकॉज वो क्या करती हैं, इंटरपर्सनल इक्वलिटी लेके आती हैं एंड दे रिड्यूस कॉन्सेंट्रेशन ऑफ इकोनॉमिक पावर इन फ्यू हैंड्स. जैसे बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट तो कंट्री में गिने चुने होंगे ना आपको, इफ़ आई आस्क यू टू नेम फ्यू इंडस्ट्रियलिस्ट तो हमारे दिमाग में 2-4 नाम आ जाएंगे, जैसे पॉपुलरली जो नाम आएंगे, एक मुकेश अंबानी का नाम आ जाएगा, अजीम प्रेम जी का नाम आ जाएगा, जैसे अडानी ग्रुप ऑफ कंपनीज के जो मिस्टर अडानी हैं उनका नाम आ जाएगा, रतन टाटा उनका नाम आ जाएगा, मुझे अभी फॉर द टाइमिंग ये 4 नाम आ रहे हैं. ठीक है, इसका मतलब ये नहीं कि ये ओनली 4 इंडस्ट्रियलिस्ट आ गए, और भी होंगे, पर कितने होंगे, 50, 60, 100, 200 बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट इतने की होंगे, इससे ज़्यादा नहीं. बट ऑन दी अदर साइड इन आर कंट्री 135+ करोड़ पॉपुलेशन है, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो 100 जो बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं ओनली दे कैन डू द वर्क, दे कैन अर्न मनी. बाकी भी तो लोग हैं ना, आम लोग हैं, आम जनता है, तो कोई भी अपना जितने भी अवेलेबल रिसोर्सेज हैं दे हैव द राइट टू स्टार्ट द वर्क, तो वो भी कुछ ना कुछ फिर इनकम जनरेट करते हैं. तो इस तरह से वो अपने लिए जनरेशन करते हैं, अपने साथ काम करने वाले लोगों के लिए भी अपॉर्चुनिटी क्रिएट करते हैं, तो वो भी एक तरीका है मनी को अर्न करने का. तो जब मनी अर्न करेंगे इसका मतलब उनकी भी वेल्थ बढ़ेगी, उनका भी जो स्टेटस है वो पॉवर्टी से ऊपर उठ करके वो एवरेज या मिडल इनकम ग्रुप में आएगा, और हार्डवर्क करे तो हायर इनकम ग्रुप में भी जा सकते हैं. मतलब दिस टाइप ऑफ अपॉर्चुनिटीज आ गया. ठीक, तो दीज आर द प्लस पॉइंट्स और बेनिफिट्स या मेरिट्स या करेक्टरिस्टिक्स ऑफ स्मॉल स्केल इंडस्ट्री. अब है कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्री क्योंकि ये एक दैट वॉज एट ए वेरी स्मॉल लेवल, तो इन द बिगनिंग 1955 ऑनवर्ड जब स्टार्ट किया गया, वेन गवर्नमेंट स्टार्टेड फॉलोइंग द रिकमेंडेशन ऑफ कार्बेट कमेटी, तो क्या किया गया, गवर्नमेंट केप्ट सम प्रोडक्ट्स रिजर्व्ड फॉर दिस स्मॉल स्केल इंडस्ट्री. वो कई 100 प्रोडक्ट्स हैं
सबके नाम ऐसे नहीं देने हमने, वी जस्ट हैव टू मेंशन कि मेनी प्रोडक्ट्स वर केप्ट रिजर्व्ड. रिजर्व्ड का मतलब है कि दोज थिंग्स कुड नॉट बी प्रोड्यूस्ड बाय लार्ज स्केल इंडस्ट्री. क्योंकि अगर लार्ज स्केल की बड़ी बड़ी मशीन्स वाली इंडस्ट्रीज इफ दे स्टार्ट प्रोड्यूसिंग दोज आइटम्स देन स्मॉल स्केल एंटरप्रेन्योर्स कैन नेवर कम्पीट देम, उसका मुकाबला नहीं कर सकते. फॉर एग्जाम्पल यू आर इन 12th क्लास, आपके साथ किसी फर्स्ट क्लास के बच्चे को कहे कि चलो एथलेटिक्स का कोई कंपटीशन है तो रेस लगा दो. अब सोच के देखो एक फर्स्ट क्लास का बच्चा और आप, क्या दोनों के बीच में कोई कंपटीशन हो सकता है? कभी भी नहीं हो सकता. आप एकदम जीत जाओगे, वो बच्चा हमेशा ही हार जाएगा क्योंकि वो आपके बराबर का नहीं है, है ना. तो सेम थिंग इज हेयर कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज वो दे कैन नॉट कम्पीट विद लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज, क्योंकि उनके पास तो बड़ी बड़ी मशीन्स होती हैं, मास प्रोडक्शन कर सकते हैं, स्मॉल स्केल वाले ऐसा नहीं कर सकते. तो गवर्नमेंट ने क्या किया, दे रिजर्व्ड मेनी प्रोडक्ट्स, जैसे फॉर एग्जांपल शूज़ हैं, सैंडल्स हैं, या बुक्स हैं, जो आप बुक्स पढ़ रहे हो, बुक्स हैं, पेन है, नोटबुक है, रजिस्टर है, या हम कह सकते हैं फाइल के कवर है, फाइल फोल्डर्स हैं, पॉलीथीन वो जो लेमिनेशन करते हैं वो है, फर्नीचर की आइटम्स हैं, वुडन आर्टिकल्स हैं, ऐसे बहुत सारे हैं. मुझे जो याद आ रहा है आई एम टेलिंग दोज ओनली, अदरवाइज मैनी आते हैं. तो ऐसे कई सारी चीज़ों को गवर्नमेंट ने कर दिया रिजर्व फॉर स्मॉल स्केल इंडस्ट्री कि भी आप ही इनको बनाओगे. दीज थिंग्स वर नॉट अलाउड फॉर द दिस लार्ज स्केल इंडस्ट्रियलिस्ट, वो नहीं बनाएंगे इनको. ठीक, तो ये क्यों किया गया, टू प्रोटेक्ट द स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज, उनको बचाने के लिए. फ्रॉम विच थिंग दे वर टू बी प्रोटेक्टेड, दे वर टू बी प्रोटेक्टेड फ्रॉम द टफ कॉम्पिटिशन फ्रॉम द लार्ज स्केल इंडस्ट्रियल सेक्टर. ठीक, so these efforts were made, right with it. So this was all about this small scale industries and industrial sector. To isme kaun si cheeze aayengi, humne kya padha, industrial policy resolution padha, uske features, then we have read about small scale industry, uska meaning, uske features, and some reservation was done for the SSI small scale industry. Now next and last is very easy and very small part also, that is trade policy, foreign trade. You can see this, it's not written here. Foreign trade, inward looking trade policy. ठीक है, अब इसका मीनिंग क्या है फॉरेन ट्रेड. अब हमने पहले किया एग्रीकल्चर, फिर कर लिया इंडस्ट्री. अब फॉरेन ट्रेड का मतलब होता है टू मेंटेन एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट रिलेशंस विद अदर कंट्रीज, दैट इज कॉल्ड फॉरेन ट्रेड या इंटरनेशनल ट्रेड. तो क्यों करते हैं फॉरेन ट्रेड, टू अर्न फॉरेन करेंसी, है ना, या टू इम्पोर्ट दोज थिंग्स विच आर नॉट अवेलेबल इन अवर कंट्री, विच आर नॉट हैविंग एनी प्रेजेंस इन अवर कंट्री. तो देन एंड दोज थिंग्स आर वेरी नेसेसरी, सो दैट इज वाई दे आर नीडेड टू बी इम्पोर्टेड. तो यही रीजन होता है. अच्छा, अब क्या हुआ, आफ्टर इंडिपेंडेंस जब ये 1950s में व्हेन दिस प्लानिंग प्रोसेस वाज स्टार्टेड, तो एट दैट टाइम यू नो वेरी वेल अवर कंट्री वाज ओनली ए काइंड ऑफ प्राइमरी एक्टिविटी ओरिएंटेड कंट्री. मेन यहाँ लोगों का आमतौर पे एग्रीकल्चर वाला ही काम था, मोर देन 75%, 85 के अराउंड कह सकते हैं पीपल ऑफ द कंट्री दे वर डिपेंडिंग अपॉन एग्रीकल्चर. इंडस्ट्रियल सेक्टर रोल वाज वेरी लेस. तो अब जो ये ट्रेड होता है वो दोनों तरह की चीज़ों का ट्रेड होता है, एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स का भी ट्रेड हो सकता है, इंडस्ट्रियल कमोडिटीज़ का भी ट्रेड हो सकता है. ऐसा नहीं कि सिर्फ मशीन मेड गुड्स ही एक्सपोर्ट होती है या इंपोर्ट होती है, दोनों तरह की प्राइमरी प्रोडक्ट्स एज वेल एज मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स, बोथ टाइप ऑफ थिंग्स कैन बी इम्पोर्टेड एज वेल एज एक्सपोर्टेड. बट नाउ व्हाट हैपेंड एट दैट टाइम, अवर गवर्नमेंट, अवर पॉलिसी मेकर्स, दे अडॉप्टेड द पॉलिसी ऑफ इनवर्ड लुकिंग ट्रेड पॉलिसी. इनवर्ड लुकिंग, अब इनवर्ड यहाँ पर क्या है, इनवर्ड का मतलब अपने कंट्री की ओर देखना, ये तो लिटरल मीनिंग हो गया. टेक्निकली इसका मतलब है, इसका ही नाम है इसी पॉलिसी का, पॉलिसी ऑफ इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन, दैट टाइप ऑफ पॉलिसी वाज अडॉप्टेड. आई एम रिपीटिंग, इनवर्ड लुकिंग ट्रेड पॉलिसी मतलब ऐसी पॉलिसी इन विच वी हैव टू पे मोर अटेंशन टू द बेनिफिट्स विच अवर कंट्री कैन डिराइव फ्रॉम ट्रेड, दैट टाइप ऑफ पॉलिसी वाज टू बी यूज्ड. और द सेम इज ऑल्सो नोन एज, इसी बात को हम कह सकते हैं, ऐसे भी बोल सकते हैं, पॉलिसी ऑफ इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन. ठीक है, अब इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन का मीनिंग क्या हो गया, यहाँ से एवरीबडी कैन अंडरस्टैंड. इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन होता है मीन्स सब्स्टिट्यूशन ऑफ दोज कमोडिटीज विच वर अर्लियर इम्पोर्टेड फ्रॉम अदर कंट्रीज.
जैसे और सिंपली देखो, आप कोई सामान बाहर से खरीदते हो, तो बाहर से जब खरीदोगे तो यू हैव टू स्पेंड मनी, यू हैव टू मेक पेमेंट, फ्री में नथिंग विल कम टू यू, सो आपके पास से योर मनी विल गेट स्पेंड. बट ऑन द अदर साइड, इफ यू वॉन्ट टू सेव योर मनी, देन वट शुड बी डन बाई यू, यू शुड ट्राई टू मेक दैट कमोडिटी यूर सेल्फ. आप खुद ही उसको बनाने की एफर्ट करो, यही पॉसिबल सोल्यूशन है. ठीक, तो इसी को ही अब हम अपनी जगह के ऊपर, नाउ यू ब्रिंग द एग्जाम्पल ऑफ कंट्री, कि दोज थिंग्स विच आर अर्लियर इम्पोर्टेड बाई अवर कंट्री इंडिया एट दैट टाइम 50s के टाइम में, तो नाउ गवर्नमेंट सेड कि इंस्टेड ऑफ बाइंग फ्रॉम अदर फॉरेन कंट्रीज, वी शुड ट्राई टू मैन्युफैक्चर दोज थिंग्स विद इन अवर ओन कंट्री, विद इन अवर ओन इकोनमी, विद द हेल्प ऑफ अवर ओन पीपल, विद द हेल्प ऑफ अवर ओन इंडिजेनस टेक्नोलॉजी. इंडिजेनस होते हैं लोकल, जो अपने एरिया में जिस तरह की भी टेक्निक से लोग काम कर सकते हैं, उस टेक्निक को यूज करके प्रोडक्शन शुड बी डन या मैन्युफैक्चरिंग शुड बी डन. तो दैट टाइप ऑफ पॉलिसी वॉज अडॉप्टेड. अब वो पॉलिसी कैसे अडॉप्ट हो सकती थी, इनवर्ड ट्रेड लुकिंग पॉलिसी, फॉर दैट टैरिफ्स एंड कोटा सिस्टम वॉज यूज. टैरिफ्स होते हैं टैक्सेस, टैक्सेस ऑन एक्सपोर्ट्स एंड इम्पोर्ट्स. तो हियर वी आर टॉकिंग अबाउट इम्पोर्ट, तो हम कहेंगे इम्पोर्टेड आइटम्स के ऊपर हैवी टैक्सेस वर इम्पोज्ड, सो दैट दोज इम्पोर्टेड आइटम्स शुड बिकम एक्सपेंसिव, एंड विद द हेल्प ऑफ दैट एक्सपेंसिव कमोडिटीज, नाउ इंडियन पीपल वर टू बी डिस्करेज्ड फ्रॉम बाइंग दोज एक्सपेंसिव कमोडिटीज. महंगी चीज़ों को खरीदने की बजाय नाउ इंडियन पीपल वर आस्क्ड टू बाय दोज आइटम्स विच आर मैन्युफैक्चर्ड बाय द डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स, कि भाई अपने ही प्रोड्यूसर्स ने जो बनाया है उन्हीं का सामान खरीदो, बजाय बाहर से आने वाली महंगी चीज़ों के. पर्पज वॉज ओनली दिस, टू सेव प्रेशियस फॉरन करेंसी एज वेल एज टू प्रोटेक्ट द इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री, सो दैट फॉरन कंट्रीज दे शुड नॉट इंटरफियर इन द मैटर्स. सेल्फ सफिशियंसी गेन करने के लिए, जैसे फूड ग्रेन्स में थी ना, तो सेम वे मैन्युफैक्चर्ड आइटम्स में भी अपना कंट्री सेल्फ सफिशियंट हो, तो उसके लिए जरूरी होता कि डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स शुड बी एनकरेज. तो वो कैसे एनकरेज हो सकते थे, इंडस्ट्रीज वर इन देयर इन्फेंट स्टेज, तो दे वर नीडेड टू बी प्रोटेक्टेड फ्रॉम फॉरन कॉम्पिटिशन. तो उसके लिए लगा दिए गए टैरिफ्स, टैक्स, कि जो कोई भी सामान आता था उसके ऊपर हैवी टैक्स लगा देते थे. तो जो आम कंज्यूमर्स होते थे वो फिर उनको लगता था कि अपने जो डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स हैं देयर आइटम्स आर कंपैरेटिवली चीप, सो दे स्टार्टेड बाइंग द डोमेस्टिक आइटम्स. सेकेंड सिस्टम वॉज अडॉप्टेड, दैट पॉलिसी दैट वॉज ऑफ कोटा. कोटा का मतलब होता है क्वान्टिटी फिक्स कर देना. अब वो क्वान्टिटी क्या थी, कि भी जो इम्पोर्टेड आइटम्स हैं देयर क्वान्टिटी वॉज फिक्सड विद दीज मैनी आइटम्स कैन बी इम्पोर्टेड. काउंटिंग, जैसे हम कहें कि इंडिया के लोग उस समय मान लो 100 चीज़ें ही बाहर से मंगवा सकते थे, तो 100 चीज़ों से ज़्यादा मंगवाने की परमिशन नहीं थी. तो अब ये नाउ क्वांटिटी हैज़ बीन फिक्स्ड, नंबर हैज़ बीन फिक्स्ड, इसी को कह दिया जाता है क्वांटिटी और कोटा. तो पॉपुलरली वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं टैरिफ एंड कोटा सिस्टम. टैरिफ मतलब इम्पोर्ट्स के ऊपर हैवी टैक्सेस वर इम्पोज्ड, कोटा का मतलब क्वांटिटी ऑफ इम्पोर्ट्स वाज फिक्स्ड, सो दैट एक्सेसिव इम्पोर्ट्स कुड बी डिस्करेज्ड. फालतू की चीज़ें ना मंगवाएं, फॉरेन करेंसी ना खर्च करें, एंड दिस टाइप ऑफ पॉलिसी वाज अडॉप्टेड. एम आई क्लियर ओके? ठीक है, सो दिस टाइप ऑफ इनवर्ड लुकिंग ट्रेड पॉलिसी वाज अडॉप्टेड बाय द कंट्री. फिर इसका इफेक्ट क्या हुआ, इसका इफेक्ट ये हुआ कि जो इंडियन प्रोड्यूसर्स या इंडियन इकोनॉमी बिफोर इंडिपेंडेंस, हमारा जो कॉम्पोजिशन ऑफ ट्रेड थी, कॉम्पोजिशन मतलब दोज आइटम्स विच आर एक्सपोर्टेड एज वेल एज इम्पोर्टेड, नाउ दैट लिस्ट ऑफ आइटम्स इन द कॉम्पोजिशन दैट गॉट चेंज्ड. अब हमारे यहाँ से 1950s के बाद से और 90s तक वेराइटी ऑफ थिंग्स वर एक्सपोर्टेड एज वेल एज इम्पोर्टेड. पहले तो था ओनली प्राइमरी प्रोडक्ट्स वर एक्सपोर्टेड टू इंग्लैंड, उन्हीं को रॉ मटेरियल को भेज दिया जाता था और इंग्लैंड से बना हुआ वुलन क्लॉथ या कॉटन क्लॉथ दैट वॉज इम्पोर्टेड. बट नाउ वेराइटी ऑफ थिंग्स वर इम्पोर्टेड एज वेल एज एक्सपोर्टेड. उसमें मशीन मेड गुड्स वर ऑल्सो देयर, वेराइटी ऑफ मैनुफैक्चर्ड आइटम्स वर ऑल्सो देयर, सो वेराइटी ऑफ थिंग्स वर देयर. एंड सेकेंडली, बिफोर इंडिपेंडेंस या बिफोर 1950, अवर ट्रेड वॉज मेनली रिस्ट्रिक्टेड टू इंग्लैंड, अमेरिका एंड ऑस्ट्रेलिया, जो इंग्लैंड के कॉमनवेल्थ कंट्रीज थे, उन्हीं के साथ ही हमारा ज़्यादा ट्रेड होता था. बट आफ्टर 1950s विद द अडॉप्शन ऑफ दिस इनवर्ड ट्रेड पॉलिसी, वट हैपन्ड, नाउ अवर ट्रेड रिलेशंस वर मेंटेन्ड विद ऑलमोस्ट ऑल द कंट्रीज, जिसमें मेन आ जाते हैं अमेरिका के साथ में, यूरोपियन कंट्रीज, वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज के साथ में, रशिया के साथ में, जापान के साथ में,
ऑस्ट्रेलिया के साथ में, इन सबके साथ में, मतलब ऑलमोस्ट एंड एज वेल एज गल्फ कंट्रीज, सभी के साथ में हमारे एक्सपोर्ट रिलेशंस भी मेंटेन हुए और इंपोर्ट के रिलेशंस भी मेंटेन हुए. मतलब हम मंगवाते भी हैं इन सब देशों से और इनको भेजते भी हैं. जबकि पहले क्या था, सिर्फ इंग्लैंड और इंग्लैंड के जो रूल्ड कंट्रीज थे उन्हीं के साथ में हमारा ट्रेड होता था. सो दिस टाइप ऑफ चेंज अकर्ड इन अवर इकोनॉमिक सिस्टम. देन लास्ट इज, ये मैंने पहले ही बता दिया कि क्यों ये दिस टाइप ऑफ इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन पॉलिसी वाज रिक्वायर्ड. एक तो था सो दैट वी कैन सेव अवर फॉरेन करेंसी, क्योंकि जब किसी कंट्री से इम्पोर्ट करते हैं तो पेमेंट इज टू बी मेड इन द करेंसी ऑफ दैट वेरी कंट्री. तो करेंसी तो थी नहीं पहले ही हमारे पास में, जो थोड़े बहुत थे वो इम्पोर्ट के ऊपर ही दे आर गेटिंग स्पेंड. तो इन ऑर्डर टू सेव दैट करेंसी, सेकेंडली टू मेंटेन अवर सेल्फ सफिशियंसी, थर्डली टू रिड्यूस अवर डिपेंडेंस ऑन फॉरेन कंट्रीज फॉर ईच एंड एवरी आइटम, एंड लास्टली फॉर कंट्रोलिंग या फॉर वी कैन से रिस्ट्रिक्टिंग फॉरेन कंट्रीज टू इंटरफियर इन अवर इंटरनल मैटर्स. मैंने पहले भी आपको बताया था जब व्हेन वी वर डूइंग गोल्स ऑफ गोल ऑफ सेल्फ सफिशिएंसी, तो इफ वी डिपेंड इन एक्सेस ऑन फॉरेन कंट्रीज तो देन दोज कंट्रीज दे स्टार्ट इंटरफियरिंग इन अवर इंटरनल मैटर्स, सोशल पॉलिटिकल इकोनॉमिक एवरी काइंड ऑफ डिसीजंस गेट अफेक्टेड, इवन मिलिट्री डिसीजंस आल्सो गेट अफेक्टेड. तो इन ऑर्डर टू अवॉइड दैट काइंड ऑफ अनवांटेड सिचुएशन, ये सेल्फ सफिशिएंसी का गोल कीपिंग इन व्यू, तो ये इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन की पॉलिसी और इनवर्ड लुकिंग ट्रेड पॉलिसी वाज अडॉप्टेड. So this was all about foreign trade, yeah, simply trade. Okay. Now after this, now we have to see, lastly you can see in your book, critical appraisal of industrial development from 1950 to 1990. Critical appraisal, matlab what type of benefits did we get by adopting this planning policy in the field of agriculture, in the field of industry, foreign trade. यहाँ पर मेनली इंडस्ट्रीज का दिया हुआ है तो फोकस उसी के ऊपर रहेगा. एंड सेकेंडली व्हाट टाइप ऑफ फेलियर्स वर फेस्ड बाय अवर पॉलिसी मेकर्स या बाय अवर कंट्री. तो फर्स्टली फायदा क्या हुआ हमारी कंट्री को, पहले करते हैं पॉजिटिव इम्पैक्ट ड्यूरिंग 1950 टू 90. तो पॉजिटिव इम्पैक्ट ये पड़ा कि हमारे कंट्री में जो शेयर ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है, शेयर ऑफ इंडस्ट्रीज, दैट हैज़ इंक्रीज्ड ए लॉट. अब वो कितना है यू कैन मार्क ऑल्सो, 1950-51 में इट वॉज ओनली 11.8%, अगर राउंड फिगर भी करें तो वी कैन से 12%. मतलब अगर हमारी इनकम वाज 100 रुपीज तो आउट ऑफ दैट 100 रुपीज 12 रुपीज वर ऑलमोस्ट दे वर कमिंग फ्रॉम इंडस्ट्रीज. बट बाय द टाइम 90s का टाइम आया तो एट दैट टाइम इट इंक्रीज टू 24.6, और राउंड फिगर में बोले तो 25%. मतलब 12% से इंक्रीज होकर के अब नाउ शेयर ऑफ इंडस्ट्रीज हैज इंक्रीज्ड अप टू 25%. तो दैट मीन्स सिग्निफिकेंट कॉन्ट्रीब्यूशन इज देयर. सेकेंडली मेनी पीपल गॉट एम्प्लॉयमेंट. थर्डली अवर, बिकॉज दीज आर द रेपिटेशन ओनली सो दैट्स वाई आई एम स्पीकिंग फास्ट. सो थर्डली देर वॉज डाइवर्सिफिकेशन. डाइवर्सिफिकेशन मतलब वेराइटी ऑफ प्रोडक्ट्स दे वर मैन्युफैक्चर्ड इन द कंट्री ड्यूरिंग दिस टाइम पीरियड. स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज वर प्रमोटेड. Reservation of various products was kept for small scale industries, and then they were protected from foreign competition by using the policy of tariffs and quota. Matlab domestic industries were protected from foreign competition. Okay, to ye sare to positive impact hue. Ab negative impacts kya the, to there were many negative impacts also. It's going to be over, so we may not be able to cover, so I am going to end here.